महामहिम श्री जगदीप धनखड़ जी हमारे मध्य में उपस्थित हैं। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि प्रेस को संबोधित करें। सामान्य कार्यकर्ता की हैसियत से प्रताप गौरव केंद्र से मेरा लगाव रहा है। व्यक्तिगत रूप से मैं उस लगाव को बहुत महत्व देता रहा हूं और जब 30 जुलाई 2019 को पश्चिम बंगाल के राज्यपाल की शपथ मैंने ली तो मैंने मेरा इस्तीफा उस मिनट पहले ही दिया। पर यह लगा राष्ट्रीयता को देखते हुए इस स्थान के महत्व को देखते हुए हमारे संस्कारों को देखते हुए सदैव रहेगा। देश में एक बहुत बड़ा कदम उठा है आजादी का अमृत महोत्सव। प्रधानमंत्री जी की सोच पूरी तरह राष्ट्र की सोच से मिली हुई है और पूरे देश में इस विषय को लेकर अनेक कार्यक्रम हो रहे हैं। जब पश्चिम बंगाल के किसी भी भूभाग में जाता हूं तो मुझे महसूस होता है कि कोई भी भूभाग अछूता नहीं रहा है। वहां का कोई व्यक्ति वहां के समूह ने राष्ट्रभक्ति में कोई कमी नहीं रखी है और अपना सर्वोपरि बलिदान दे दिया है। 18 साल की उम्र में खुदीराम बोस देश प्रेम को दिखाते हुए इतना बड़ा बलिदान दिया। 70 साल की उम्र में हाजरानी पुलिस थाने के सामने गोली खाकर देशभक्ति का परिचय दिया। ये मौका है जब मैं देखता हूं कि हमारे महापुरुषों को जिन्होंने सदियों तक एक ऐसा कृत्य किया हमें रोज याद करना चाहिए था। हमारे इतिहास के पन्नों में बहुत कम दर्शाए गए। सैनिक स्कूल चित्तौड़ का विद्यार्थी होने के नाते एक छात्र के रूप में रोज प्रातः चित्तौड़ का किला दिखता था। मेरे हाउस का नाम था सांगा हाउस। कितनी प्रेरणा मिलती थी कितनी ऊर्जा मिलती थी। प्रताप गौरव केंद्र एक राष्ट्रीय तीर्थ है। आजादी के अमृत महोत्सव में हर देशवासी का एक कर्तव्य है कि यहां पर परिवार सहित अवश्य आए। जब हम समझ जाते हैं कि हमें बहुत ज्यादा ज्ञान है यहां आकर पता लगेगा हमारी जानकारी कितनी कम है। आवर हिस्टोरिकल फिगर्स हु आर एवर मोटिवेशनल एवर इंस्पिरेशनल and had done such a great contribution to the rich legacy of this country, they have been downplayed. This is the time for us to take informed view, enlightened view, and ensure that these legendary figures
who represent the best of nationalism, best of courage, best of fortitude, and ever ready to sacrifice the ultimate for Ma Bharati, are given their due place. I have no doubt, this place is nerve center. This place is fountainhead. Everyone associated with Indian nationalism must make it a point that there are footfalls at this by every school going child, the entire family. Trust me, they will leave the place in better framework of mind, inspired. The management of Pratapgarh has shown great vision in integrating several other aspects of our civilizational and historical ethos. I appeal to media, please take note of most significant development in the world, and that significant development is the rise of India. That significant development is the voice of India is being heard, and heard as a command. The presence of the largest democracy is being felt at global level as never before. 30 years after the people gave a mandate for one party rule, I was elected to parliament in 89. We were heading a government of 23 parties. It was in 2014 that jinx on the democracy was negated and people gave a mandate. And in 2019, the mandate was democratically improved. As Governor State of West Bengal, I have taken great pride in being son of Ma Bharati, because during the entire pandemic COVID, 90 crore people were fed free. I was the one noticing it before my eyes for 9 crore people of State of West Bengal. Never in the history this has happened. We must, at least now, take a resolve to always keep nation first. My heart used to pain when our vaccines that have saved our lives, made the country secure, and made several other countries of the world, sir, secure. That was ridiculed. I appeal to every Indian, this is no time to keep silence. Our silence will compromise our commitment to nationalism. We cannot allow marginalized elements in society to hijack our democracy. We have to keep nation always first, and let us take pride in what India has done.
during last few years. Unimaginable. From every consideration, take into account social parameters. You have done it. I'm sure, I appeal to the media, the Pratap, Gaurav Kendra, will get the prominence it deserves. And it is only because of dissemination of this information by media that people will be awakened. We will have to believe in people like Vivekananda Ji, who say, we have to continue till everyone is awake. That awakening must take place now. There can be no more befitting occasion. और कोई ज्यादा उपयुक्त समय नहीं हो सकता. तो आज आजादी के अमृत महोत्सव के अंदर हर व्यक्ति इंस्पायर्ड है, मोटिवेटेड है कि जब भारत आजादी के 100 साल पूरे करेगा उसका क्या स्वरूप होगा. और ये कल्पना नहीं है, ये हकीकत जमीन पर उतरेगी. इस हकीकत को जमीन पर उतरते हुए देखा गया है. देश के सामने विचित्र प्रकार की चुनौतियां, एक नई प्रकार की राजनीति के वजह से सामने आ रही है. मुझे अचंभा होता है, जिन लोगों ने कुछ साल पहले किसी पद पर काम किया, वो अपनी रोजी रोटी दुनिया के किसी दूसरे कोने में कमा रहे हैं, वो मीडिया का कैसे उपयोग करते हैं, किस मौके पर क्या बोलते हैं, क्यों बोलते हैं, कैसे बोलते हैं. मीडिया की चुप्पी और आम आदमी की चुप्पी चिंता और चिंतन का विषय है. मैं मानकर चलता हूं विश्व का कोई भी देश उस परंपरा का हकदार नहीं है जो हम भारतीय. मुझे बहुत अच्छा लगा, मैंने देखी चुनौतियां. पश्चिम बंगाल के राज्यपाल की स्थिति, भयावह स्थिति देखी है, भयंकर चुनौतियां देखी है, संवैधानिक व्यवस्था से दूर हटता हुआ राज देखा है. मैंने वो टिप्पणी देखी है कि यहाँ कानून का भी शासक का राज है, तो किसी भी तरीके से प्रजातांत्रिक मापदंडों पर मेल नहीं खाता है. ऐसी परिस्थिति में यदि आज हम सही राष्ट्रीयता का संदेश हमारे बच्चों तक नहीं पहुंचा रहे हैं, मैं तो कहूंगा मेरी उम्र के लोगों तक नहीं पहुंचाएंगे तो उचित नहीं होगा. यहां आकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. मैं यहां का एक सिपाही हूं, मेरे से ज्यादा अनुभवी लोग, ज्यादा कर्मठ लोग, ज्यादा जानकार लोग, ज्यादा लगनशील लोग जो साधुवाद के पात्र हैं, उन्होंने ये राष्ट्रीय तीर्थ बनाया है. यहाँ पर पदार्पण हो चुका है महानुभाव का, भारतीय प्रधानमंत्री का. फिर भी इसका जितना प्रचार प्रसार होना चाहिए, जितना ज्ञान हमारे दिल और दिमाग पे पहुंचना चाहिए, उसमें हमारा योगदान अभी बाकी है. मैं मानकर चलता हूं, मेरी यही याचना प्रार्थना, मीडिया कर्मी ध्यान देंगे और उनके माध्यम से समाज के प्रभुजन भी ध्यान देकर ऐसी व्यवस्था करेंगे कि इतना प्रयास हो कि यहाँ के फूड फोर्स
अरिथमेटिक तरीके से नहीं, जियोमेट्रिक तरीके से पढ़े। सर आपने अमृत महोत्सव की बात की, आपने यूथ के लिए बात की, आपने हिस्ट्री की बात की, किसकी हिस्ट्री की, इतिहास उसका जो प्रेरणा है उसकी बात की, मगर जो आज हालात है देश के अंदर, जिस तरह से यूथ कश्मीर में काम कर रहा है, जिस तरह से बंगाल में है या देश के अन्य पार्टों में काम कर रहा है, तो आप क्या देखते हैं उसको, किस तरह का संदेश देना चाहते हैं उस यूथ को? दुनिया में पहली बार जो भारत का कद बढ़ा है उसकी कल्पना कभी किसी ने की थी? किसी ने नहीं की थी। दुनिया के हर प्लेटफॉर्म पर भारत की बुलंद आवाज सब महसूस कर रहे हैं। इंटरनेशनल योगा डे हो, क्या इतना बड़ा समर्थन कभी मिला है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का चुनाव हो, इंटरनेशनल लॉ कमीशन का हो, किन किन को भारत ने पछाड़ा है? भारत के प्रधानमंत्री की वो बुलंद आवाज यूनाइटेड नेशंस में कि सोचो आप में किस बदलाव की आवश्यकता है। सब क्रिटिसिज्म के बावजूद भारत की आर्थिक स्थिति कितनी सुदृढ़ है, राज्यपाल की हैसियत से मैंने देखा है देश के 90 करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज देना कोविड के दौरान एक कोई देश कल्पना नहीं कर सकता। 136 करोड़ वाले देश ने यह करकर दिखाया है। किसी भी मापदंड पर आप देखिए, हर मापदंड के ऊपर एक प्लेटो की तरह भारत की राइज हो रही है। कमी है तो कुछ लोगों की चुप्पी और चिंता चिंतन का विषय है तो कुछ लोगों का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अनर्गल बयानबाजी, उसमें चौथे स्तंभ का क्या योगदान हो सकता है ये मेरे से ज्यादा आप जानते हैं। आज के दिन भारत में जितने स्टार्टअप्स हुए उनके आर्थिक दृष्टिकोण को छोड़ दीजिए, वो नवयुवकों ने किए हैं। जो आपके सामने बैठा है उसने वकालत चालू करने के लिए 6000 रुपये का लोन बैंक ऑफ बड़ौदा से लिया था। आज के दिन किसी भी प्रतिभाशाली नवयुवक को कितनी बड़ी छलांग लगानी पड़े, पैसे का अभाव नहीं है। तो देखेंगे तो आप पाएंगे कि भारत इतना मजबूत इतने विकट परिस्थिति में कभी नहीं रहा, कभी नहीं रहा, इतना मजबूत है। और जनता ने अपना निर्णय एक संवैधानिक तरीके से 2014 में 30 साल के जो स्थिति थी कोलिशन गवर्नेंस उस पर विराम लगाया। फिलहाल क्या राज्यपाल हैं, सरकार पर लगातार ये स्थिति देखने को मिलती है कि वहाँ राजनीतिक अस्थिरता बहुत ज़्यादा है और जो वहाँ की जो रूलिंग पार्टी है उसका कहना है कि राज्यपाल की कुछ राजनीतिक सीमाएं होती हैं, लेकिन वहाँ आप वो सीमाएं मैं आपसे एक प्रश्न कर सकता हूँ? एक तो प्रताप गौरव की बात कर रहा हूँ, सुनिए सुनिए। दूसरा, क्या आप थोड़ा कष्ट करेंगे? आप जागरूक पत्रकार हैं, एक उदाहरण देंगे जो आपकी नजर में पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने अमर्यादित काम किया? एक आरोप लगाने का क्यों सोचते हैं आप जागरूक पत्रकार हैं? मैं तो राजनीतिक अस्थिरताओं की बात कर रहा हूँ, क्यों है वहाँ इतनी? नहीं, ये वाद विवाद का विषय नहीं है मेरे मित्र। मेरा यह है कि क्या बताने की कोशिश करेंगे आप? एक चीज नजर आए, हाँ, पश्चिम बंगाल शासन व्यवस्था में चिंता का विषय है।
वहां पर शासन व्यवस्था संवैधानिक धारे से दूर है। राज्यपाल का कर्तव्य है कि हर परिस्थिति में संविधान की वर्धाओं के तहत काम किया जाए, और मेरी शपथ का पाठ है ये। इट इज माई कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन टू प्रिजर्व, प्रोटेक्ट एंड डिफेंड कॉन्स्टिट्यूशन। आपने जो मुझे प्रश्न पूछा है, ये आपने नहीं पूछा है, बहुत लोगों ने पूछा है, तो मेरा जो आपकी तरफ संकेत तो आपके लिए नहीं है, मेरा जनरल है कि ऐसे मौके पर आई नीड थोड़ा सपोर्ट ऑफ मीडिया। इफ दे फील दैट द गवर्नर हैज ट्रांसग्रेस्ड सम प्रोविजन, देन दे शुड आस्क मी अ क्वेश्चन, गवर्नर वेस्ट बंगाल ऑन दिस पॉइंट यू हैव क्रॉस्ड द लिमिट। कौन से कोई पूछता है? उनसे पूछ लेने मेरे भाई, हम विषय को बढ़ता रहे। इस विषय पे लंबी बहस चलती है, किस तरफ आप क्या देखते हैं उसको? मुझे लगता है ये अंतिम रिस्पॉन्स है, साधारण बुद्धि का आदमी विवेकशील तरीके से सोचकर हजारों साल की संस्कृति को दृष्टिगत रखते हुए और भारत के संविधान का जो प्रेम है उसको पढ़ लेगा तो उसको राष्ट्रीयता समझ में आ जाएगी। और राष्ट्रीयता का पहला मूल मंत्र है कीप योर नेशन बिफोर योर सेल्फ, कीप योर नेशन अबाउट सेल्फ इंटरेस्ट। एक्ट इन द इंटरेस्ट ऑफ द नेशन, डोंट ऑब्जर्व साइलेंस when rogue elements are out to destroy our nationalism. Let us not be kind to them. Let us not generate sensation when our real values are being targeted. And the moment that will be done, भारत के संविधान में कानून का विद्यार्थी हूँ, आर्टिकल 370 को टेम्पररी कहा गया है, हटा दिया, गलत किया। पहले हालात क्या थे कि जम्मू एंड कश्मीर में आप MP बन सकते हो, भाग्यशाली हो तो प्रधानमंत्री बन सकते हो, पंचायत में वोट नहीं दे सकते थे, विधायक का चुनाव नहीं लड़ सकते थे, जमीन नहीं खरीद सकते थे, स्कॉलरशिप नहीं ले सकते थे, सुप्रीम कोर्ट में चुनौती नहीं मौजूद था। मुझे अजीब लगता था कि कैसा देश है, लोगों का मानस क्यों नहीं बदलता, दिल क्यों नहीं पसीजता, हुआ कि नहीं हुआ, सोचा था कभी नहीं सोचा था। ऐसे बहुत से काम हुए हैं, ये मौका नहीं है कि मैं सब गिराऊं। हम मेरे से ज्यादा यंग माइंड्स का काम है, दे आर वायलेंट अगेंस्ट ऑल दोज हु आर एनिमीज ऑफ द नेशन। मेरा आपसे अनुरोध रहेगा कि आप अपने मन से, अपने विवेक से, अपने दिमाग से राष्ट्रीयता को डिफाइन कर सकते हैं और राष्ट्रधर्म बना सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।